ये प्लेटिना BS3 मॉडल का इंजन है जिसका हम फुल इंजन बांधने वाले हैं। सबसे पहले हम बैरिंग को अच्छे से फ्री कर लेते हैं ग्रीस डाल के। फिर हम गियर बॉक्स को धीरे से बैठाएंगे। पिनियन को अच्छे से चेक कर ले रहे हैं ताकि फॉल्ट ना हो पिनियन में। हम पिनियन को मिलाते हैं, दोनों पिनियन को, और बैठाते हैं। अच्छे से देख के हम बैठा रहे हैं। गियर बॉक्स को बैठाते हैं। हमारा गियर पिनियन 2 बैठ चुका है। हम इसका गियर चेंजर को लगाते हैं। पहले हम इसका गियर चेंजर पत्ती को लगाते हैं, उसके बाद गियर चेंजर को डालेंगे। हमें अच्छे से डाल रहा है, अच्छे से लगा देते हैं। हम इसका दोनों गियर चेंजर को फिट करते हैं। पहला वाला फिट हो चुका है, एक पत्ती हमारा लग चुका है, दूसरा वाला पत्ती लगा लिए ना। इसके बाद इसकी बारी। अब हम गियर चेंजर को लगाते हैं, उसमें बैठाते हैं। एक पिनियन को हम तब तक बाहर निकाल देते हैं। गियर चेंजर पत्ती हमारा बैठ गया पहला। दूसरे साइड का भी गियर चेंजर पत्ती को बैठा लेते हैं। इसका पिन को डाल देते हैं। अब इसका पिन भी हमारा एक डल चुका है। अब दूसरा वाले की बारी। दूसरा पिन हमारा अच्छे से बैठ चुका है। इंजन को सफाई से हम काम करेंगे ताकि हमारा आवाज़ जो लास्ट में हो गाड़ी की बुलंद आवाज़ आए। फॉल्ट नहीं आना चाहिए कुछ भी। आवाज़ नया की तरह बिल्कुल आएगी। हम बनाते हैं अभी। इसमें सब ध्यान देने योग्य बातें हैं। अब गियर लगा के देखते हैं इसको। गियर चेक कर लेते हैं। हमने गियर को ट्राई कर लिया है, सभी गियर प्रॉपरली काम कर रहे हैं। पहले ऑयल डाल के उसको करते हैं ताकि गियर लगाने में आसानी हो। इसको ऑयलिंग कर दिया है, गियर लगा के ट्राई करते हैं। गियर चेक ऐसे करते हैं। इसमें ये यूनिक तरीका है गियर चेक करने का। हाँ, सभी को लगा के एक एक गियर देखते हैं ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो गियर लगाने में। गियर हमारा पानी की तरह काम करे गियर। इसका क्रैंक है, क्रैंक रिपेयर हुआ है जिसको हम दोनों बैरिंग चेंज है और कनेक्टिंग को चेंज कर दिए हैं। हमारा क्रैंक भी बन चुका है। अब क्रैंक को हम अच्छे से डालेंगे। इसमें पहले ऑयल डालते हैं। बैरिंग में अच्छे से ऑयल डाल दिया हमने। क्रैंक बैरिंग में ऑयल डाल दिया है। इधर से भी बैरिंग में और टॉप में ऑयल डालते हैं। ताकि बैरिंग तक आसानी से ऑयल चला जाए। हम पेस्ट डाल देते हैं बीच चेम्बर में, वो नहीं रहता पैकिंग। हम इसमें पेस्ट अच्छे से लगा देते हैं। फिर हम चेम्बर खपाते हैं ताकि लीकेज की वो ना हो। पेस्ट इसलिए डालते हैं। फटाफट से सभी बोल्ट को टाइट करते हैं, बीच चेम्बर का बोल्ट को। टाइट करते हैं। अब मशीन से हम फटाफट टाइट करते हैं। प्रॉपरली बना, इंजन की स्मूथ आवाज़ आना चाहिए। इस टाइप के हम वो करेंगे, सारे कोशिश करेंगे ताकि आवाज़ अच्छी आए। हमने लगा चुका, नट बोल्ट टाइट हो गए हैं बीच चेम्बर का। अब इसमें हम गियर शाफ्ट डालते हैं। गियर शाफ्ट डाल देते हैं, उसका लॉक डालते हैं। 5 पिन हमने डाल दिया, उसमें 5 पिन लगता है। गियर चेंजर लगा दिए उसमें। अब पत्ती डाल के हम उसका ऊपर का वो लगा देंगे ताकि प्रॉपरली हमारा गियर चेंज हो सके।
हमने अच्छे से पत्ती को भी डाल दिया है। गियर हमारा अच्छे से काम करे ताकि लास्ट में कोई प्रॉब्लम ना हो, गियर लगाने में पानी की तरह लगे। हल्का दबाते गियर लग जाए। हम उसका ऊपर का बोल्ट स्क्रू टाइट कर देते हैं फटाफट से। ये हमारा टाइट हो चुका है। ये हमारा गियर बोल्ट टाइट हो गया। यहाँ से भी गियर को ट्राई कर ले रहे हैं ताकि सब चेंज हो जाए। अब प्राइमरी गियर का लॉक डालते हैं पहले, फिर प्राइमरी गियर डालते हैं ताकि ऑयल पंप साथ में अच्छे से घूमे, प्रॉपरली ऑयल ऊपर दे। हमने प्राइमरी गियर डाल दिया है दोनों। सीधा प्राइमरी गियर नीचे डलता है। अब हम हाउसिंग डालते हैं, इसका अंदर को बूस्ट को भी डालते हैं साथ में। हमने बूस्ट और हाउसिंग लगा दिया है और प्रॉपरली घूम रहा है। अब इसमें हम क्लच प्लेट फिट करते हैं। हमने क्लच प्लेट फिट कर रहा है नया। क्लच प्लेट डालने से पिकअप अच्छी रहती है। पिकअप के लिए क्लच प्लेट ज़रूरी है। क्लच प्लेट और वाल वगैरह सब देखते हैं पिकअप के लिए, पिकअप जब कमी होता हो तो। हम क्लच प्लेट को खपाते हैं फटाक से। एक वाशर, उसके बाद बोर्ड लगती है। ये हमारा लग गया बोल्ट। हम इसके अब 6 स्प्रिंग लगाते हैं, फिर ऊपर का नट टाइट करते हैं। प्रॉपर क्लच काम करना चाहिए उस टाइप का। हमेशा इस सबको ध्यान देके बैठाते हैं ताकि एक प्रॉब्लम अगर यहाँ से हो जाए तो क्लच काम करना बंद कर देता है। क्लच प्लेट प्ले होना ज़रूरी है वहाँ पर। हमने नट बोल्ट अच्छे से टाइट कर दिया है क्लच प्लेट का। अब वहाँ हम एक बेरिंग डालेंगे जिसमें क्लच काम करे। चलो इतना हो गया आगे। अब इसके आगे हम किक शाफ्ट डालते हैं। किक शाफ्ट डालेंगे। हमने पहले स्प्रिंग के अंदर वो डाल दिया है, प्लास्टिक का जो रबर रहता है जो उसको एडजस्ट करके रखता है, उसको हमने पहले डाल दिया है। जो किक का स्प्रिंग है उसको प्रॉपरली उस छेद पे हम उसको एडजस्ट करके लगाते हैं। हमारा ये लग चुका है पिन, हमारा किक काम करने लग गया है। अब हम लगाएंगे हाइट। गाड़ी का हाइट को फिट करते हैं। पहले उसका लॉक लगाते हैं। पहले हमने उसका लॉक लगा लिया है। अब इसका हाइट हमने टाइट कर दिया है। हाइट टाइट करते हैं हम। हाइट का नट को अच्छे से हम टाइट कर देते हैं। उसके बाद उसका प्लेट को ढक देंगे अच्छे से। हमारा हाइट का नट टाइट हो चुका है। उसमें पैकिंग हमने लगा दिया है, लग गया है पहले से। अब हाइट का कवर को 3 बोल्ट से अच्छे से ढक देते हैं, टाइट कर देते हैं। तीनों स्क्रू पेचकस वाली रहती है, पेचकस से हम अच्छे से टाइट कर देते हैं। हमारा टाइट हो चुका है हाइट का नट। अब हम उसमें पैकिंग लगाते हैं, क्लच कवर पैकिंग, जिसमें हम हल्का फेस डालेंगे, यूज करेंगे एनावॉन की फेस, ताकि लीकेज की संभावना ना रहे। हम इसका क्लच कवर को लगाते हैं। हम क्लच कवर अच्छे से सफाई कर लिया गया है।
अब हम इसको अच्छे से डालते हैं। हमने क्लच कवर को बैठा दिया, हमारा क्लच कवर अच्छे से बैठ गया। हम इसका जितने नट बोल्ट होते हैं फटाफट से टाइट करते हैं क्लच कवर का। हमारा क्लच कवर का नट बोल्ट टाइट हो रहा है। अब इसको मशीन से हम टाइट करेंगे। ये सब ध्यान देने योग्य बातें हैं ताकि ऑयल कोई लीकेज ना करे। इसको आराम से टाइट करना पड़ता है। एक गलती पे मशीन से टूट भी जाता है बोल्ट, जिसकी वजह से नुकसान हो जाए। उससे अच्छा देख के करना चाहिए सबको। आराम से हम करते हैं। अब हम उसमें टाइमिंग चेन डालेंगे। पहले इसका बूस्ट लगा देते हैं, अगला इस पाकिट का। हम रोलन का टाइमिंग चेन इसमें डालेंगे। ये टाइमिंग चेन रहा। अब हम इसको डालते हैं। हाँ, हमारा टाइमिंग चेन का एक पत्ती रहता है नीचे में, 2 स्क्रू के साथ में बंधे रहता है ताकि टाइमिंग चेन गिर ना जाए कभी। इसकी वजह से सुरक्षा गार्ड है पत्ती। हम पत्ती को टाइट कर दिया है। इसका टाइमिंग थ्रेड इधर का लग गया, अब इधर का लगाते हैं। टाइमिंग गाइड को हमने टाइट कर दे रहा है। दोनों साइड स्क्रू से टाइट होता है टाइमिंग गाइड। हमने दोनों को टाइट कर दिया अच्छे से। हमारा दूसरा टाइट होने वाला है। हो गया ना। अब टाइमिंग गाइड हमने डाल दिया। अब हो गया। मैग्नेट से इधर बंद करते हैं। इधर का ओरिंग वगैरह हम नया बदल लिए हैं ना। लगाते हैं। पेस्ट भी हमने यूज कर लिया है, इसमें हल्का पेस्ट यूज कर लिया है। हम पहले मैग्नेट लॉक लगा देते हैं। हम इसका लॉक लगा देते हैं, मैग्नेट लॉक। हम मैग्नेट लॉक लगा दे रहे हैं। हमने मैग्नेट लॉक लगा दिया है। अब हम इसका स्टार्टिंग कॉइल को लगाते हैं। स्टार्टिंग कॉइल का पहले कनेक्शन को सही कर देते हैं, जिसमें ये न्यूट्रल काम करता है, अंदर में होता है, जिसका हम न्यूट्रल पत्ती को अच्छे से टाइट करके न्यूट्रल को कनेक्ट कर देते हैं। अब इसका हम 3.5 का एल की वोल्ट के साथ 3 वोल्ट के साथ टाइट रहता है प्रॉपरली। अब हम इसको 3 वोल्ट के साथ टाइट करेंगे। हमारा एक बोल्ट टाइट हो चुका है, सेकेंड बोल्ट एंड थर्ड बोल्ट। हम इसको प्रॉपरली टाइट कर दिया है, फुल टाइट कर देते हैं। हमारा तीनों वोल्ट टाइट हो चुके हैं अच्छे से। अब हम इसमें मैग्नेट यूज करेंगे, मैग्नेट लगाएंगे। मैग्नेट लगा देते हैं। अब इसमें हम मैग्नेट को लगा देते हैं। ये हमारा मैग्नेट रहा। स्टार्टिंग कॉइल इसके अंदर रहता है। हमारा मैग्नेट लॉक में अच्छे से फिट हो चुका है। हम इसमें अब इसका पहले वाशर डालते हैं, फिर बोल्ट डालते हैं। फिर हमने मैग्नेट को अच्छे से टाइट कर रहा है। ये हमारा मैग्नेट टाइट हो गया। प्रॉपरली इंजन फिट करने का सही तरीका। ये हमारा मैग्नेट फिट हो चुका है। हमारा मैग्नेट फिट हो गया। अब इसका कवर को हमने ढक देना है, मैग्नेट कवर। इसका हम पैकिंग लगाए। अब हम कवर को ढक देंगे। हमने कवर को ढक दिया है। अब इसके सारे बोल्ट को हम टाइट करते हैं। सभी बोल्ट को अच्छे से टाइट कर देंगे। बोल्ट डाल दिए हमने।
मशीन से हम टाइट कर देते हैं सभी बोल्ट को। मैग्नेट कवर हमारा ये लग चुका। अब हम ऊपर का ब्लॉक डालेंगे, जिसके जगह में हम अच्छे से एक बार सफाई कर लेते हैं। हमने अच्छे से इसको साफ कर दिया है। ये है उसका ब्लॉक, जिसका प्रिंट रेट है 2425 रुपये। बजाज का जेन्युइन पार्ट्स हम यूज करेंगे, जिसमें हम ये ब्लॉक रहा, कितना अच्छा लग रहा है। ये हमारा पिस्टन, जिसमें हम रिंग सबको मिला दिया है। अब हम पिस्टन को उसमें डालते हैं, जिसमें इन ऊपर की होता है, एग्जिट नीचे की ओर। एग्जिट की साइड साइलेंसर लगता है, जिसे उसे फिट करते हैं एग्जिट। हमारा पिस्टन फिट हो चुका है। हम इसका पैकिंग डालते हैं, फिर डालेंगे ब्लॉक। हम गाड़ी में फुल बुलंद आवाज़ लाने की फुल कोशिश करेंगे, ताकि गाड़ी की आवाज़ जो हो वो क्लियर आवाज़ आए, नया की तरह बिल्कुल। यह है डावेल बुश। उसका डावेल बुश को हम लगा देते हैं। हमारा पिस्टन, इसमें ऑयलिंग कर देते हैं, ताकि ब्लॉक में डालें तो कभी स्क्रैच की कोई संभावना ना हो। अच्छे से हम डाल दें ताकि फिसल के आसानी से घुस जाए पिस्टन। ये हमारा ब्लॉक है। हम ब्लॉक में भी ऑयलिंग कर दिया है। हम डालते हैं अब ब्लॉक को पिस्टन के साथ। ये हम डाल दिए पिस्टन को। हम टाइमिंग चेन को बाहर निकाल लेते हैं, ताकि ऊपर की ओर आ जाए, टाइमिंग चेन आ जाए हमारा। ये हमारा टाइमिंग चेन को एक हाथ से बाहर निकालता हूँ। ये हमारा टाइमिंग चेन बाहर आ चुका है। अब पिस्टन भी अच्छे से काम कर रहे हैं। पिस्टन ऊपर आ गए हैं। टॉप पे रखेंगे पिस्टन को। हम पैकिंग फिर डालते हम हैं उसमें फटाक से, फिर अच्छे हेड डालते सफाई हैं। करके हम पैकिंग लगा के हेड को फिट कर दिया। ऊपर में 4 बोल्टों को फटाफट से हम टाइट करते हैं। चारों बोल्ट को हम मशीन से टाइट करते हैं, फटाफट से हो जाएगा। चारों बोल्ट को टाइट कर दिया है। ये हमारा हेड फिट हो गया। हम टाइमिंग चेन को लगाते हैं। हम इसका टेपिड वगैरह सब सेट कर लिए हैं। अब इसका कैप को ढक देते हैं। जहाँ ऑयल चढ़ेगा वो पाइप का नट को हम ऊपर में लगाते हैं, हेड पे, टॉप पे। ये हमारा गाड़ी स्टार्ट हो गया है। बुलंद आवाज़ आ रही है, बहुत अच्छे से आवाज़ आ रही हमारा है। गाड़ी बन गया है। गाड़ी की आवाज़ बहुत अच्छे से आ रही है, बुलंद आवाज़ है, नया बढ़िया, की तरह। आलू मस्त बिल्कुल चढ़ रहा है। बिल्कुल नया लग रहा है गाड़ी हमारा।